चिखलदरा हे विदर्भाचे नंदनवन म्हणून संपूर्ण महाराष्ट्रात ओळखले जाते या ठिकाणी पर्यटकांची नेहमी रेलचेल असते स्थानिक नागरिकांना मोठ्या प्रमाणात रोजगारही पर्यटनातून मिळतो आणि कोरोनाच्या वाढत्या प्रादुर्भावाचा फटका आता पर्यटन नगरी चिखलदरा विदर्भाचे नंदनवनाला बसला आहे कोरोनाची परिस्थिती लक्षात घेता प्रशासनाने ऐतिहासिक गाविलगड किल्ला पर्यटकांसाठी बंद करण्याचा निर्णय घेतला आहे यासोबतच पर्यटकांचे खास आकर्षण असणारे वनोद्यान व जंगल सफारीला सुद्धा ब्रेक देण्यात आल्याने स्थानिकांवर बेरोजगारीची वेळ आली आहे ओमायक्रॉन ची व कोरोनाच्या तिसऱ्या लाटेची वाढती परिस्थिती पाहता हा निर्णय घेण्यात आल्याचे प्रशासनाकडून सांगण्यात आले आहे स्थानिक नागरिकांना पर्यटनाच्या माध्यमातून रोजगाराच्या अनेक संधी उपलब्ध होत असतात विदर्भाचे नंदनवन चिखलदऱ्यामध्ये सध्याचे वातावरण पर्यटकांना आकर्षित पाडणारे असल्याने या ठिकाणी पर्यटकांची चांगलीच गर्दी झाली मात्र कोरोनाच्या परिस्थितीमुळे जिल्हाधिकाऱ्यांच्या आदेशाने ऐतिहासिक गाविलगड किल्ल्यासोबत जंगल सफारी पासून सुद्धा पर्यटकांना मुकावे लागणार आहे नव्या आदेशामुळे लहान मोठ्या व्यावसायिकांसोबतच गाईड आहे नियमात राहून पर्यटन स्थळ सुरू ठेवण्याची मागणी स्थानिकांनी केली आहे चिखलदऱ्याचे विदर्भाचे नंदनवन पर्यटन नगरी हाच येथील अर्थव्यवस्थेचा कणा आहे त्यामुळे प्रशासनाने या गोष्टीची दखल घ्यावी अशी मागणी केली जात आहे हाँ क्या यहाँ पे वो प्रशासन बोल रहा है कि बोले लॉकडाउन लगाएंगे यहाँ लोग के लॉकडाउन लगा के अभी हमारा थोड़ा बहुत कमाने का टाइम है तो लोग तो आ ही नहीं रहे और ऊपर से ये छोटे छोटे बच्चे हैं ये ऊंट है घोड़े है ये साइकिला है, है, है। लोगों को कुछ रोजगार हो नहीं रहा है और लोग कहाँ जाएगा कुछ प्रशासन हमारे को देख नहीं रहा है ऑलरेडी तो हम दो साल से परेशान हैं दो साल से कोई प्रशासन नहीं आया देखने के लिए न कोई पूछने के लिए यहाँ पे जो भी आता सब देख लेता वादा कर लेता कोई पूछने नहीं आता बाद में यहाँ पे पर्यटन स्थल है यहाँ पे और भी स्टाफ है सरकारी बहुत सारा स्टाफ है वो आ जा रहे हैं उनके लिए कोरोना नहीं फैल रहा है और पर्यटन आएगा तो उनके लिए क्या कोरोना फैल जाएगा हाँ उनका ये है कि भाई मास्क लगा के रहने के लिए मास्क लगा के घूमने के लिए वो उनका काम है टूरिस्ट को बोले कि भाई मास्क लगा के आप घूमो बिना मास्क लगा के पकड़े पकड़े गए तो दंड लगाओ आ, हमारे अगर लॉकडाउन लगाते सरकार तो हमारे जानवरों के तरफ देखना चाहिए हमारे वो बच्चे सब है ये सब के ऊपर देखना चाहिए कि भाई खाएंगे क्या रहेंगे कैसे जिएंगे कैसे ये सब पे ध्यान देना चाहिए प्रशासन को ऐसा बोल सकते सको पत्रकार साहब हमारे इतना बड़ा जानवर पाला हूँ अभी हमारे लॉकडाउन है वापस लगा दिए साहब लोग अभी हमें क्या कर सकता हूँ हमारे कुछ खाने पीने का बहुत मजदूरी जाती है हमारे जानवर भूखा है ऐसा हमारे पाँच सौ छः सौ रोज़ का खर्चा है अभी हमारे टूरिस्ट लोग आ नहीं रहे मैं क्या कर सकता हूँ वो बताइए हाँ हम इतना बड़ा जानवर कैसा पालूंगा इतना बड़ा भारी जा रहा है हमारे को इस सर ने क्या लगा दिया क्या माला <laughs> पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी हमारे भाई लोग हम सब ये मर रहे उसके बाद कुछ मौसम आए नहीं है पब्लिक लोग कम सब बंद कर दिए हैं अभी हमारे बहुत पब्लिक में जा रहे काम ऐसा कैसा होगा तो हम लोग को आत्महत्या करना पड़ेगा ऐसा लॉकडाउन लगा रहे साहब ने ऐसा होगा मारुति पाटनकर विदर्भ न्यूज चिखल